आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो पे। मेरा नाम है पवन और आप देख रहे हो वुडवर्क न्यूज चैनल। तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। दोस्तों आप सभी को बता दूं कैबिनेट देख रहे हो, इसका मैं एक एक जो पार्ट काम जो किया हूँ मेरे भाई लोग, सब कुछ मैं इस वीडियो में दिखाया हूँ। वीडियो शुरू से लेकर के एंड तक देख लेना कैसे मैंने इसका बक्सा जाम किया है। और बिल्कुल ये जो टीवी पैनल जो है दोस्तों मैंने तैयार किया है। और जो ये देख रहे हो सामने से दोस्तों जो दिख रहा है आपको दोस्तों, ये देखो ये दराज भी है। इसमें दोस्तों हर एक चीज़ का जो काम है दोस्तों बिल्कुल बारीकी से मैं दिखाया हूँ। और इसमें जो मैं ये गोल्डन प्रोफाइल जो लगाया हूँ मेरे भाई लोग, ये भी लगाया हूँ। और देखिए हर एक काम को मैं बिल्कुल बारीकी से दिखाया हूँ। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर देखिएगा और बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा मेरे भाई लोग। तो देख सकते हैं क्या ही कूल लग रहा है मेरे भाई लोग। यहाँ साइड में एक अनवारी भी है, देख सकते हैं इस तरह से। और यहाँ पे देखिए दोस्तों इसको टांगने के लिए क्या प्रोसेस है। यहाँ पे 45 पे मैं टांगा हूँ और बिल्कुल पहले ही फिनिश कर दिया हूँ दोस्तों। ये देख सकते हो ये 45 है। इसके ऊपर ये जो टीवी कैबिनेट है मैं इसमें टांगूंगा अभी। और ये जो प्रोफाइल है ये मैं लगाऊंगा इसमें, देख सकते हैं टी प्रोफाइल। और उसके बाद ये बॉक्स भी साइड में लगेगा। और यहाँ पे देखो दोस्तों ये नीचे वाला जो बॉक्स मैंने जाम किया है किस तरह से किया है दोस्तों, बिल्कुल फिनिशिंग से। ऊपर से एक भी पेज नहीं लगाया मेरे भाई लोग, देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं टांगने का प्रोसेस मैं चालू करता हूँ। जब तक आप वीडियो को एक लाइक कर देना और जो भी भाई लोग चैनल नहीं होते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर सेट कर देना मेरे भैया। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे देखिए ऊपर वाला नीचे वाला 45 मैं जाम कर चुका हूँ और निशान लगा करके मैं ऊपर वाला 45 जाम करता हूँ। तो वीडियो को आप दोस्तों शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर देखिए, बहुत कुछ आपको सीखने के लिए मिले। अगर कुछ सीखने के लिए मिले तो वीडियो को एक लाइक कर देना। और भाई लोग वीडियो को अगर शेयर कर सको तो बहुत ही अच्छी बात है, तो शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं वीडियो के एंड में मेरे भाई लोग। अगर हम बात करें इसकी प्राइस की तो दोस्तों इसकी प्राइस जो है मैं लिख करके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों क्या प्राइस में ये बन सकता है और क्या साइज़ का होता है। इसके साइड में बहुत सारे डिज़ाइन आते हैं आजकल, जो PVC लूबर लग जाते हैं वो सब चीज़ का भी डिज़ाइन मैं बनाता हूँ। अगर आपको उस सब चीज़ का वीडियो देखना है तो मैं यहाँ पे आई बटन में लिंक लगा दूंगा और वहाँ से आप देख सकते हैं मेरे भाई लोग। तो देखिए दोस्तों वीडियो को, और इसका जो प्राइस वगैरह है सब कुछ मैं दे दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी और वहाँ लिख दूंगा मेरे भाई लोग, वहाँ से आप देख सकते हैं मेरे भाई लोग क्या ही कूल होगा।
तो यहाँ पे मेरा टीवी पैनल बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से मैं लगाया हूँ दोस्तों। तो अभी आपको उठा के दिखा देता हूँ कैमरे को। ये देखिए दोस्तों, क्या ही कूल लग रहा है देखने में। अगर आप सभी लोग कुछ सीखे हो इस वीडियो को तो वीडियो लाइक कर देना, और जो भी भाई लोग चैनल पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे भाई लोग। देख सकते हैं भाई लोग किस तरह से मैंने इसमें सब कुछ लगाया। तो वीडियो को लाइक शेयर। पहले बात करें मेरे भाई लोग, यहाँ पे आप वीडियो को छोड़ के जाओ उससे पहले यहाँ पे मैं ड्रॉवर वगैरह लगाया हूँ, आपको टी प्रोफाइल वगैरह सब कुछ लगा कर दिखा दिया इस वीडियो में मेरे भाई लोग। इतना तक में अभी आपको क्या दिखाते हैं, इसमें 3 ड्रॉर चल रहे हैं दोस्तों, या 3 ड्रॉर लगा देते हैं यहाँ पर। और ये जो ड्रॉर है दोस्तों, इसका जो है इसका पार्ट है कुछ मैं अभी लगाया हूँ, जैसे कि ड्रॉर वगैरह अभी मैं चलाया हूँ। और इसके बाद जो इसका फेस वगैरह होता है वो सब चीज़ मैं आई बटन में लिख दे दूँगा, और वहाँ से आप देख सकते हैं, जो कि बहुत सारा कूल है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन कॉल पे जरूर सेट कर दीजिएगा, और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए मेरे भाई लोग, क्योंकि वीडियो को अगर आप लोग लाइक करेंगे तभी मैं और भी न्यू कंटेंट लेके आ पाऊँगा बहुत अच्छे से भाई लोग। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए आप देखिए मेरे भाई लोग, यहाँ पे मैं ड्रॉवर चला रहा हूँ, और देखिए बिल्कुल आसान सा है दोस्तों, आसान भाषा में है दोस्तों, हिंदी में है। ये सब चीज़ आप कहीं भी कभी भी सीख सकते हो मेरे भाई लोग। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं वीडियो के एंड में मेरे भाई लोग। तो यहाँ पे हो चुका है मेरा, यहाँ पे देख सकते हैं टीवी कैबिनेट बिल्कुल रेडी हो चुका है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट ड्रॉर बचा है। जैसे कि यहाँ पे मैं ड्रॉर लगाया हूँ दोस्तों, बिल्कुल आसान है। इसमें झेरी लगाए नीचे, और इसमें बैक प्लाई मैं डाल दिया हूँ। कसने का वीडियो इसलिए नहीं बना पाया मेरे वालों को, क्योंकि इसको फैक्ट्री में मैंने वर्क किया है, तो इसके लिए दोस्तों फैक्ट्री में थोड़ा बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है वीडियो के लिए। तो इसलिए मैं ये साइड पे आपको जितना हो सका उतना मैं आपको दिखाया हूँ, और बिल्कुल फिनिशिंग से दिखाया दोस्तों कि ये सब चीज़ आप बिल्कुल हाथ से कैसे कर सकते हो। बिल्कुल इतना फिनिशिंग दे सकते हो मेरे वालों, जैसे कि आप देख सकते हो इतना फिनिशिंग आप हाथ से भी दे सकते हो। चलिए दोस्तों, आप सभी से उम्मीद है कि आप सभी लोग लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए भाई लोग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत मेरे भाई लोग। वीडियो